व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हो तुम सब। मेरा नाम है हमजा पाइसिस। एक्चुअली मुझे ये वीडियो अर्जेंटली पोस्ट करनी थी उन लोगों का शुक्रिया अदा करने के लिए जो इस वक्त स्टेटस लगा रहे हैं कि सर्दी आ गई या बारिश हो गई। तो मैं उन लोगों का शुक्र अदा करता हूँ, दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन लोगों ने हमारे लिए स्टेटस लगाया, क्योंकि वो लोग स्टेटस अगर ना लगाते तो हमें पता ही नहीं चल सकता था कि बारिश हो रही है। बहुत बहुत शुक्र अदा करना चाहता हूँ मैं लोगों का। नहीं, हम लोग पागल हैं, हम लोगों को खुद को नजर नहीं आता है। हम लोग एवी आइंस्टाइन के बच्चे बन के हम लोगों को दिखाने की कोशिश करते हो। हम लोगों को भी नजर आता है बारिश हो रही है, लेकिन नहीं, इन लोगों को अपनी ट्वीट पेश कराने की बहुत ही जल्दी होती है, इसीलिए लोग स्टेटस लगाते हैं कि जी बारिश हो रही है, सर्दी आ रही है। इन्हीं में से कई लोग आसमान की चमकती हुई बिजली की वीडियो बनाकर पीछे आतिफ असलम का गाना लगा के ठोक देंगे, जैसे आतिफ असलम इनकी पुप्पी का पुत्र है या इनका